review your notes and demonstrate punctuality. If you are late, it will definitely reflect in the mind of the interviewer ki interview ke liye late aaya tha. Ek acha proper eye contact bana ke dekho. I mean, you talk through your eyes. There's a lot of communication which happens to us. Let the interviewer complete the question and then answer. Don't interrupt in between. When you go for the interview, don't present yourself to people as a blank sheet. They will paint you with their preferred colors and then your life will be in a problem. Choose your own colors and paint it the way you want the world to see. Make it a little brighter so that you stand out. Ab jis bhi company mein aap interview ke liye jaate hain, company ka apna process hota hai, apna ek culture hota hai. Lekin job aapko chahiye to imperative hai ki aap kaise perform kare interview mein, uske liye aapka kaisa conduct hona chahiye, how you going to present yourself. Let's try to comprehend in this video. Pehli cheez, practice common questions yaar. देखो आपसे कुछ क्वेश्चंस हैं वो स्टैंडर्ड वो पूछे ही जाएंगे. टेल मी समथिंग अबाउट योरसेल्फ. व्हाई डू यू वांट टू वर्क हियर. व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स. व्हाट आर योर वीकनेसेस. सो प्रैक्टिस योर आंसर्स आउट लाउड टू इंप्रूव योर डिलीवरी एंड योर कॉन्फिडेंस. ठीक है, ये आपसे पूछा ही जाएगा कोई भी इंटरव्यू होगा. ठीक है, दूसरी चीज, ड्रेस एप्रोप्रिएटली. आई मीन चूज अ प्रोफेशनल अटायर दैट इज सूटेबल for the company's dress code. अगर आप अच्छे से ड्रेसिंग करते हैं तो इट शोज दैट यू रिस्पेक्ट द इंटरव्यू प्रोसेस एंड टेकिंग द अपॉर्चुनिटी सीरियसली. थर्ड थिंग, पंक्चुअलिटी. अराइव अ लिटिल अर्ली. आई मीन प्लान टू अराइव एटलीस्ट 10-15 मिनट्स पहले फॉर द इंटरव्यू. दिस अलाउज यू टू कलेक्ट योर थॉट्स, रिव्यू योर नोट्स एंड डेमोन्स्ट्रेट पंक्चुअलिटी. इफ यू आर लेट, इट विल डेफिनेटली रिफ्लेक्ट इन द माइंड ऑफ द इंटरव्यूअर कि इंटरव्यू के लिए लेट आया था. और हमारे पास काफी सारी कंपनीज हैं जिसमें बहुत स्ट्रिक्ट मैंडेट होता है कि यार अगर बाय चांस वो स्टूडेंट लेट आया है और उसे इन्फॉर्म नहीं किया, इट्स अ स्ट्रेट रिजेक्ट. बिकॉज वो फर्स्ट लेवल पे ही उसका काटा लग जाता है कि कहीं ना कहीं पर उसमें प्रोफेशनलिज्म की कमी है. नेक्स्ट इज डेमोन्स्ट्रेट योर प्रोफेशनलिज्म थ्रू आउट. आई मीन फ्रॉम द मोमेंट यू अराइव अंटिल यू लीव, मेंटेन अ प्रोफेशनल डिमेनियर. आई मीन ग्रीट एवरीवन यू एनकाउंटर विद रिस्पेक्ट, including the receptionist and other staff members. Use a polite language and avoid using slang or over casual speech. Next, listen carefully and communicate effectively. You should listen attentively to the interviewer's question and respond thoughtfully. Be concise and to the point in your answers, but provide enough detail to fully address the questions that have been asked to you. Ek acha proper eye contact banake देखो, I mean, you talk through your eyes. There's a lot of communication which happens to us. And use confident body language. एक eye contact अच्छा होता है ना, वो must है, because उससे आपका confidence reflect करता है in the interview. ठीक है, और कोशिश करो कि जो आपका interviewer है, उसका name आप remember करो. And use it during the interview to stay engaged. Let the interviewer complete the question and then answer. Don't interrupt in between. And जो भी आपसे question पूछे जाए, answer them fluently and concisely, but give interviewers the opportunity to interrupt you, but not vice versa. मतलब आप वो आपको interrupt कर सकते हैं, उसको सुनो ध्यान से patiently and then try to answer it. Okay. And some of the companies का एक process होता है कि वो जानबूझ के आपको stress interview में डालते हैं, उनका stress लेते हैं ताकि just to see how you perform in a particular situation when you're under stress. So don't get worked up. I mean, maintain your calm and your poise and your grace. ठीक है? Let you allow the interviewer to complete the question and then answer. ठीक है, and he she, you know, जो interview लेगा वो हो सकता है कि आपका आपको जानबूझ के interrupt करे just to see कि आप किस तरह से respond करते हैं. एक mind में रखिए कि आपको job चाहिए and they are looking for reasons to reject you. Next is have a confident handshake and be honest about yourself in the interview. जो इंटरव्यू में एकदम ऑनेस्टी के साथ जो हैं आप जैसे हैं उसी तरह से आंसर कीजिए. आई मीन बिगिन योर इंट्रोडक्शन विद अ फॉर्म बट नॉट ओवरपावरिंग हैंडशेक. डोंट एग्जैगरेट योरसेल्फ. स्टिक टू योर एबिलिटीज यू हैव एंड नॉट दोस यू विश यू हैड. ठीक है, बी ऑनेस्ट अबाउट योर एक्सपीरियंस, एम्फसाइजिंग द पॉजिटिव येट स्टिकिंग विद द ट्रूथ. और काफी सारे कैंडिडेट्स क्या करते हैं कि यार अपने फेलियर्स को कवर अप करने के लिए कुछ भी बोस्ट करते हैं, चाहे वो फेक जॉब एक्सपीरियंसेस हो या फेक ऑफर लेटर्स हो उनके पास, कि जस्ट इन दैट मोल्ड ऑफ लुकिंग गुड,
कि हो सकता है उनका सीए ना क्लियर हुआ हो या सीएफए में अच्छे पे ना मार्क्स आए हों या आईएएस के एग्जाम्स ना क्लियर किया हो या बैंकिंग एग्जाम्स क्लियर ना किया हो, तो उसको वो कवर अप करने की कोशिश करते हैं कि मैंने ये किया, मैंने ऐसे किया, वैसे किया. जस्ट बी ऑनेस्ट, हो सकता है आपका बिजनेस ना अच्छा चला हो, लेकिन लेट यू बी ऑनेस्ट एंड अपफ्रंट अबाउट इट. तो अगर आप कुछ फेक करेंगे, दैट विल इवेंचुअली बी कॉट, प्लस यू विल नेवर बी कॉन्फिडेंट ऑफ स्पीकिंग ऑफ सम एक्सपीरियंस यू नेवर हैड. ठीक है, तो लेट यू बी द वे यू हैव बीन, जो है जैसा है उसी तरह से उसको प्रेजेंट करो. नेक्स्ट, यू गॉट टू रिफ्लेक्ट एंड लर्न. Once the interview is done, take some time to reflect on your performance. Identify the areas where you have excelled or areas where ki yaar ye thoda sa better ho sakta tha. So use these feedbacks to refine your interview skills for future opportunities. So it's okay agar aapka interview nahi nikalta hai wo, aur kyunki wo interviews ki experiences se kahin na kahin par aapko aur confidence aata hai. Theek hai, तो टेक्निकल स्किल्स ऑफ कोर्स यू नो वो तो गॉच होंगे, उसी के बेसिस पर भी होगा, लेकिन जो साथ के साथ ये सॉफ्ट स्किल्स होते हैं, ये इट्स अ कॉम्बिनेशन. बिकॉज एज एन इंटरव्यूअर मैं आपकी पूरी पर्सनैलिटी को जज कर रहा हूँ, इवेल्युएट कर रहा हूँ कि वेदर यू आर अ फिट फॉर मी और नॉट. ठीक है, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा. हम अपने जो हमारे फ्लैगशिप प्रोग्राम्स हैं, जिसमें स्टूडेंट्स हमसे अलग अलग तरह के इंटरव्यू प्रिपरेशंस और मॉक इंटरव्यूज करते हैं, तो हम वो रियल टाइम सिमुलेशन हम करते हैं, और हम देखते हैं कि कई बार काफ़ी सारे स्टूडेंट्स, इवन दे आर वेरी टैलेंटेड, वो इसलिए लैग कर जाते हैं कि वो सही से अपने आपको प्रेजेंट नहीं कर पाते हैं. सो अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा है तो शेयर विद योर फ्रेंड्स एंड योर कोलीग्स. एंड फॉर मोर इन्फॉर्मेशन अबाउट एनी ऑफ आर कोर्सेज, विजिट www.thewallstreetschool.com और कॉल अस एट 9953729651. Thank you.